और इसके बाद आपने सुजुकी स्विफ्ट को रीसेट कैसे करना है। आपने जब ट्यूनिंग करवानी है तो ये चीजें आपने लाजमी अपनानी है। आपकी गाड़ी है स्विफ्ट और इस गाड़ी के अंदर फ्यूल माइलेज का प्रॉब्लम है और ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम है, एसी का प्रॉब्लम है। और स्विफ्ट के अंदर एक आवाज आती है एसी ऑन करने से किट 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 किट। इसके कंप्रेसर के अंदर जेन्युइन फॉल्ट आया है। क्या फॉल्ट आया? जब आप इस गाड़ी का एसी ऑन करते हैं तो स्लो के अंदर ये इसका कंप्रेसर किट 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 किट, मतलब आवाज इस तरह की आती है कि ना काबिल बर्दाश्त है। अगर आपकी गाड़ी के साथ ये मसला है ना तो आपने करना क्या है, कंप्रेसर चेंज करना और इसका अपना नहीं लगाना, ड्यूड का कंप्रेसर लगाना है। इस गाड़ी के अंदर ओवर हीटिंग का प्रॉब्लम भी था। ये गाड़ी का ओवर हीटिंग प्रॉब्लम था। ये देखें इस जगह से ये पानी बाहर निकाल रही थी और इसके अंदर जो कूलेंट डला था वो जरा कोई अच्छी क्वालिटी का नहीं था। ये देखें ये बाहर निकाल पेंट था इसके अंदर, कूलेंट के अंदर काफी ज्यादा। और दूसरे नंबर पे ये गाड़ी ओवर हीटिंग में जा रही थी, एसी की कूलिंग में मसला था और एक दो फॉल्ट थे, वो फॉल्ट हल नहीं हो रहे थे। तो अल शरीफ ऑटो पे आए। ये बेसिकली ये गाड़ी लाहौर से है और लाहौर से ये मेरे पास काम करवाने आए। इनकी गाड़ी का जो काम है 3-4 काम थे, जिनमें नंबर फर्स्ट काम जो है जनरल ट्यूनिंग। जनरल ट्यूनिंग में हम क्या क्या करते हैं, गाड़ी के चारों व्हील सर्विस करते हैं। 1 2 3 4 व्हील सर्विस करेंगे। इसके बाद रेडिएटर जो हमने अभी ओपन किया था करके हमने दोबारा फिटिंग की है अभी वो। नंबर 3 गाड़ी का एसी सर्विस, ये भी हमारी जनरल ट्यूनिंग के अंदर आता है। नंबर 4 गाड़ी का कैटालिटिक वॉश। कैटालिटिक वॉश भी हमने किया, ये बोतल पड़ी है इसकी जिससे हमने कैटालिटिक वॉश किया। ये MZ कैटालिटिक क्लीनर जो कि हम यूज़ करते हैं अच्छी परफॉर्मेंस के लिए। इसके बाद आ जाता है ब्रेक सर्विस भी होगी, गाड़ी की जनरल ट्यूनिंग जिसमें मैनीफोल्ड, थ्रॉटल, प्लग, एयर फिल्टर, इसके बाद रीसेटिंग, कोयलें वगैरह, ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं। और इसके बाद आपने सुजुकी स्विफ्ट को रीसेट कैसे करना है। और इसके बाद आपने सुजुकी स्विफ्ट को रीसेट कैसे करना है। रीसेट करने का तरीका क्या है सुजुकी स्विफ्ट को, ये इसका टर्मिनल है, ये आपने उतार देना है। अगर रास्ते में आप जा रहे हैं तो बैटरी की चेक इंजन लाइट आ गई है तो आपने बैटरी की वायर 5 मिनट के लिए उतारनी है और दोबारा लगानी है, चेक इंजन की लाइट चलेगी। अगर दोबारा आ जाए तो आप किसी स्कैनर वाले से स्कैनर लगा के चेक करवा के फिर अपना फॉल्ट क्लियर करवाएं। ये अभी टर्मिनल में। इसके बाद कंप्यूटर के ग्रिप आपने कैसे रीसेट करनी, ये आपने लॉक दबाना है। दूसरा लगाने के बाद ये आपने ऐसे लॉक दबा के और इसको भी आपने इस तरह ऊपर करना है तो आपकी गाड़ी का ये भी ग्रिप उतर जाएगा। ये बॉक्स उतार के फिर आपने इसको उतारना है। 5-10 मिनट उतारने के बाद आपने दोबारा इसको लगाना है। आपने जब ट्यूनिंग करवानी है तो ये चीज़ें आपने लाजमी अपनानी है। इससे आपकी गाड़ी की जो फ्यूल एवरेज और रीसेटिंग जो है वो कंप्लीट हो जाएगी स्कैनर के मुताबिक भी और वैसे भी। और आपने गाड़ी का फ्यूल फिल्टर लाजमी साफ करना है। जब आप गाड़ी का फ्यूल फिल्टर साफ करेंगे ना तो आपकी गाड़ी की पिक में जमीन आसमान का फर्क नजर आएगा और इंजेक्टर साफ करेंगे तो और ज्यादा फर्क आएगा। तो ये चीजें जो आपके साथ शेयर की हैं, शेयर करने का मकसद कि आपकी गाड़ी की फ्यूल एवरेज अच्छी हो, पिक अच्छी हो। तो अल शरीफ ऑटो केयर EFI इलेक्शन एंड कार से गुजरांवाला रोड जनाब चौक हाफिजाबाद पे आने का आपका यही मकसद होना चाहिए कि आपकी गाड़ी की फ्यूल एवरेज अच्छी हो, पिक अच्छी हो और गाड़ी का काम आपके तमाम के मुताबिक हो। तो ये थी आज की वीडियो स्विफ्ट के ऊपर। अल्लाह हाफिज़।